हम हैं लेक सिटी में। कहीं भी मतलब दुनिया में कहीं भी इतने लैंडस्केप एक साथ नहीं है। कौन सी गलियों में ले जाना था, मेरी तो फट गई। मैंने बोला अभिषेक भैया इस गूगल मैप को बंद करो, अपन हमारा स्ट्रीट एंड शायद ऑक्सीजन की थोड़ी बहुत कमी है और इसलिए मैं ज़्यादा मेहनत कर रहा हूँ ना तो ओहो ओहो इजी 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 इजी। क्या बात है, क्या बात भाई। ये टाइट हो जाएगा क्या? ये ढीला हो रखा है, हो जाएगा? आई डोंट नो कैसे करने का है बट करना ज़रूर है। तो रोज की दास्ता हमारा रूम ऐसा रहता है। हेलो एवरीवन, वेरी गुड मॉर्निंग। आज है डे 6 और हम हैं लेक सिटी में। गुड मॉर्निंग सर जी। तो फाइनली अभी करेंगे ब्रेकफास्ट और फटाफट से निकलेंगे हम लेक सिटी घूमने के लिए। पहला प्लान है कि थिक्से मॉनेस्ट्री जाए, उसके बाद वहाँ से पूरा होते हुए गुरुद्वारा पत्थर साहिब, बीच में आई थिंक रेंचू स्कूल पड़ेगा तो वो कवर करे और जो जो मिलता रहेगा कवर करते रहेंगे। हेलो एवरीवन, वेरी गुड मॉर्निंग। चलो आज की ब्लॉग की शुरुआत करते हैं। हेलो एवरीवन, हे कुणाल राय, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे। मैं बहुत अच्छा हूँ। आज की प्लानिंग कुछ ऐसी है कि हम जा रहे हैं अभी थिक्सा मॉनेस्ट्री और उससे आते टाइम हमें बीच में पड़ेगा आई थिंक रेंचू स्कूल, तो उसको भी कवर करेंगे। दैन रेंचू स्कूल कवर करने के बाद हम सीधा जाएंगे गुरुद्वारा पत्थर साहिब। तो आई थिंक इसमें ही हमारा आधे से ज़्यादा दिन निकल जाएगा और कुछ हमें बीच में देखने को मिला तो ज़रूर से देखेंगे। और ये रहा जस्ट सामने आई थिंक सो ले पैलेस। ओके सर जी, सेम हेलमेट ब्रो, सेम हेलमेट। एंड कल हम यहाँ पे 6, 6:30, 7 बजे पहुँच गए थे। उसके बाद मेरी तो इच्छा नहीं थी बाहर ले मार्केट ले सिटी में घूमने की, क्योंकि मैं करना चाहता हूँ आराम से रेस्ट और एडिटिंग। और भाई अभी हम सुबह नाश्ता करते करते एक सॉन्ग सुन रहे थे, मन लग गयो यार गरीबी में मन। तो यार बहुत प्यारा सॉन्ग था, इससे ज़्यादा मैं गा नहीं सकता, बट अगर ऐसा हो सकता तो मैं ज़रूर से गाता। एंड भाई साहब क्या व्यू दिख गया है सामने। ओ पूरे पहाड़ों पे बर्फ़ पड़ी हुई है, पूरे पहाड़ों पे, मतलब उधर से लेके उधर तक दिख रही है। कल इवनिंग में एंटर करते टाइम हमने ये गेट भी देखा था, बहुत सुंदर गेट है, बिल्कुल तिब्बतन स्टाइल में। ओके, यहाँ से आई थिंक हमें लेफ्ट लेना पड़ेगा थिक्से मॉनेस्ट्री के लिए। थिक्से यार देखो यहाँ की जो नेम है ना थोड़े से अलग से है, मेरे लिए थोड़े कंफ्यूजिंग से है, क्योंकि ऐसे नाम पहली बार सुन रहा हूँ ना। तो अगर कहीं प्रोनाउंसिएशन में दिक्कत आ जाए तो आई एम रियली सॉरी फॉर दैट। भाई साहब मैं बता रहा हूँ कि इस जगह इतने लैंडस्केप्स है ना, कहीं भी मतलब दुनिया में कहीं भी इतने लैंडस्केप एक साथ नहीं है। आप एक साथ देख सकते हो, वो नीचे थोड़ा सा डेजर्ट सा एरिया, उसके बाद पहाड़, और जस्ट आपको उसके पीछे बर्फ़ वाले पहाड़ दिख जाएंगे और उसके पीछे बहुत बर्फ़ वाले पहाड़ दिख जाएंगे। मतलब क्या बताऊँ आपको, दिस इज़ अमेजिंग, लिटरली अमेजिंग ब्रो। तो लेह से थिक्से मॉनेस्ट्री की तरफ आने के लिए आपको शे की तरफ आना पड़ेगा और मेन जो वहाँ का सर्कल है उससे ज़्यादा दूर नहीं, आई थिंक 17 to 18 किलोमीटर की है थिक्से मॉनेस्ट्री। एंड कई लोगों ने बोला बहुत सुंदर मॉनेस्ट्री है,
तो आपको मस्ट विजिट है कि वहाँ पे तो जाना बनता है, कहीं जाओ ना जाओ वहाँ पे तो जाना बनता है। इसलिए हम सबसे पहले थिक्से मॉनेस्ट्री को कवर करने जा रहे हैं, उसको अच्छे से घूमने जा रहे हैं, देखने जा रहे हैं, फोटोज़ खिंचवाने जा रहे हैं, ताकि अपने घर वालों को भी बता सके कि भैया ऐसी भी कोई चीज़ होती है वहाँ पे। मैम थिक्से मॉनेस्ट्री, ओके थैंक यू। भाई पहले जब हम अपने हॉस्टल से निकले तो हमने गूगल मैप लगाया था। भाई साहब पता नहीं कौन कौन सी गलियों में ले जा रहा था, मेरी तो फट गई। मैंने बोला अनिश को कि भैया इस गूगल मैप को बंद करो, अपन हमारा ह्यूमन मैप स्टार्ट करते हैं। तो भाई साहब पूछते पूछते आई थिंक मैं गूगल मैप से फास्टली यहाँ पे आ गया, ज़्यादा टाइम नहीं लगा। और मुझे ऐसे दिख रहा है हमारे लेफ्ट साइड में है थिक्से मॉनेस्ट्री, आई थिंक सो वही होगा। एक्सक्यूज मी, वेयर इज थिक्से मॉनेस्ट्री? स्ट्रेट, एंड हाउ मच फार इज इट? 10 किलोमीटर्स, थैंक यू। तो ये है थिक्से मॉनेस्ट्री का गेट, मेन गेट। और अब यहाँ पे देखते हैं बाइक किधर को पार्क होती है और किधर को जाना पड़ता है। फाइनली थिक्से मॉनेस्ट्री में एंटर हो गए एंड थोड़ा सा चलने के बाद भी यहाँ पे भाई क्या सांसें चढ़ जाती है। ज़्यादा नहीं, थोड़ा बहुत ही था एंड वो थका देने वाला था। अब ऐसा और ऊपर चढ़ना है, आई डोंट नो कैसे करने का है, बट करना ज़रूर है। सीरियसली बहुत अमेजिंग जगह, और सच्ची में यहाँ पे ऐसा लग रहा है मुझे शायद तक ऑक्सीजन की थोड़ी बहुत कमी है, और इसलिए मैं ज़्यादा मेहनत कर रहा हूँ ना तो सांस बहुत फूल रही है। आप जब भी आप दो चीज़ें हमेशा अपने साथ लेकर आना, डायमॉक्स टैबलेट एंड ऑक्सीजन केन्स, ये बहुत हेल्पफुल होगा। घूम लिए और सच बताओ ना मस्ट विजिट है ये, और बहुत सुंदर है। ज़्यादा दूर भी नहीं है ले से, ओनली 21 किलोमीटर। तो जब भी आप यहाँ पे आओगे प्लीज़ मस्ट विजिट। और मैंने ट्राई करी यहाँ के बहुत सारे सिनेमैटिक शॉट्स उठाने के लिए, जितने आए होंगे अच्छे लगे होंगे तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट कर देना, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन दबा देना, ताकि आपको हर वीडियो की नोटिफिकेशन जल्दी से देखने को मिले। अब ये सीन है कि यहाँ से हम जाएंगे आई थिंक गुरुद्वारा पत्थर साहिब, और आपको ये वीडियो देख के आई थिंक मज़ा आ रहा होगा, बट आप इस चीज़ का रियल एक्सपीरियंस तभी कर पाएंगे जब आप यहाँ पे आके इसको एक्सपीरियंस करेंगे। तो अभी हमारा थिक्से मॉनेस्ट्री कंप्लीट हो गया। आहा क्या, ओहो इजी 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 इजी, क्या बात है भाई। आपने देखा वो कैसे दौड़ कर है? अरे हम तो गिर ही जाए मुँह के बल। एंड अब ये मेरा जो हेड है ना वो बहुत ज़्यादा बज रहा है यार। अगर मैं इसको ज़्यादा ऑफ रोड कराने लगे गया तो पता पड़ा ये हाथ में ही आ जाएगा, या ये खर बजता ही रहेगा, जो मुझे बहुत डिस्टर्ब करेगा। तो ट्राई करेंगे इसको ले जाके ठीक कराएं। तो अभी मैंने ऐसा कुछ डिसीजन लिया है कि यार ये देखो इसका ऐसा कुछ हिल रहा है, तो मैं नहीं चाहता कि मैं इसको इस हालत में लेके आगे राइड करूँ, तो मैं इसका काम करवाऊँगा। मैं मुझे 1-2 बाइक मैकेनिक शॉप तो दिखी है, आई थिंक सो। देखते हैं ये काम हो पाता है कि नहीं हो पाता। भाई ये टाइट हो जाएगा क्या? ये ढीला हो रखा है, हो जाएगा। तो फाइनली जो है ढीला हो गया था, इन्होंने भैया ने टाइट कर दिया, और ब्रेक भी थोड़े ढीले थे, वो भी भैया जी ने टाइट कर दिया। अब देखते हैं हानिश कितने देर में पहुंचेगा। वो गया है रेंचो स्कूल घूमने के लिए। तो अभी मैंने एक इंस्टाग्राम की स्टोरी, यहाँ के इंस्टाग्राम की स्टोरी अपने इंस्टाग्राम पे लगाई है। तो अगर आपने मुझे फॉलो नहीं करा तो फटाफट से जाके फॉलो कर लो। इंस्टाग्राम आईडी अभी आपकी स्क्रीन पे आ रही है @IamKunalRoy। क्योंकि यार मैं जो चीज़ें कर रहा हूँ वो सबसे पहले आपको देखने को मिलेगा मेरे इंस्टाग्राम पे, उसके बाद आपको देखने को मिलेगा मेरे यूट्यूब पे। तो अगर आपको सारी चीज़ों की अपडेट्स जल्दी चाहिए तो फटाफट से जाओ और इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो। और मैं अभी वेट कर रहा हूँ यहाँ से हानिश का, क्योंकि वो देखो कब तक आता है। जैसे ही वो आता है अपन दोनों निकल लेंगे
टुवर्ड्स गुरुद्वारा पत्थर साहिब। तू पागल हो क्या, रो रहे हो पागल जैसे? हट। अभी मैंने मेरे घर वालों से बात करी कॉल पे, तो सच्ची बताऊं वो बहुत इमोशनल हो रहे थे। अरे मैं डर गया भाई। चौके मैंने चौके। अरे जब हम, तो मैंने आपको मैग्नेटिक हील में समझाया कि कैसे क्या वर्क करती है। भाई चॉपर राइड हो रही है, चॉपर राइड ऊपर।